नमः शिवाय। शांताय सर्वदा सुखदाय च आदिव्याधि विनाशाय नमामि शिव शंकरं। नमामि शिव शंकरं हरिश्चरं। हवती ससंभो कल्याण प्रकट होता है, कल्याण स्वरूप है। कल्याणा नाम निधानम कलिमल मथनम पावनम पावना नाम, ऐसे जो है उनका मतलब संभो सम अच्छा कल्याण हो, कल्याण हो। कल्याण स्वरूप भगवान शिव है, शिवम भद्रम तो कल्याणम, इसलिए जो है उनका नाम ही वास्तव में कल्याणकारी। विस्मरण दर्शन पठन नमन सब जीव के कल्याण के लिए है। और महापुरुष जो है दिव्य आत्माएं कहीं आती जाती नहीं, वो तो हमेशा व्याप्त हो जाती हैं वायुमंडल में क्षेत्र में, और उनके नाम से ही सब काम होते हैं। हमें उनका चिंतन स्मरण दर्शन और उनके अनुकूल जो सत्कर्म करवाते थे, धर्मनिष्ठ कर्मनिष्ठ, वो सब होना चाहिए और होंगे अपने आप। वो यही है ना, हम से भूले हम ही को भूले और हमें ढूंढने हम ही चले, हमी ने खोजा और हमी ने पाया और हमें मिले तो हमी मिले। तो वास्तव में ये बड़े जो सत्कर्मी होते हैं उन्हीं को इनके दर्शन हो पाते थे और हुए हैं और होंगे। श्री हरिश्चरण स्वस्ति श्री गणेशाय नमः। श्री गुरुचरण कमलेभ्यो नमः। परम पूज्य गुरुदेव भगवान हमारे नर्मदापुरम के नर्मदांचल के तपोनिष्ठ संत परम पूज्य श्री मुद्गल जी महाराज के आज यहाँ रहने ना रहने से हमारे हम सभी जनमानस पर बड़ा दुख का ये अवसर आया है। ये वेला जो चल रही दुख की घड़ी, महाराज जी का इस धर्म कार्य इस धर्म क्षेत्र में हमेशा महत्वपूर्ण योगदान रहा है। शास्त्रकारों ने कहा है कि धनानि भूमौ वशवश्च गोष्ठे नारी गृहे द्वार जना श्मशाने देहस्थितायां परलोकमार्गे धर्मानुगो गच्छति जीव एकः। धनानि भूमौ वशवश्च गोष्ठे नारी गृहे द्वार जना श्मशाने देहस्थितायां परलोकमार्गे धर्मानुगो गच्छत जीव ये कहा। शास्त्रकारों ने कहा गया है इस संसार में जो भी ऐश्वर्य दिख रहा है, धन वैभव जितना संसार से युक्त जो वैभव है वो सब यहीं पड़ा रह जाता है। केवल जीव का साथी है धर्म। तो ऐसे हमारे पूज्य गुरुदेव भगवान ने इस नर्मदांचल क्षेत्र को अनेक देश हमारे जिलों में प्रदेशों में अपना इस धर्म की स्थापना के रूप पुनरुत्थान मंडल के द्वारा जनमानस को जो धर्म का प्रचार किया है आज हम सब उनके आभारी हैं। और ऐसे ही आगामी समय में हम सभी को इस धर्म की ओर जाने के लिए मार्गदर्शन मिलता रहे, गुरुदेव भगवान की ऐसी हम सब पर छत्र छाया बनी रहे, इसी के संग हम अपनी वाणी को विराम देते। ओम शांति। ओम शांति। जय शंभू। जय शंभू।